نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خير ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. گزشتہ جمعے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت اور ان کے کچھ عظیم کارناموں کا میں نے ذکر کیا تھا. آج ایک مسئلے کی وضاحت کرنی ہے انشاءاللہ، وہ ہے باغ خلد کا مسئلہ. بہت مشہور ہے مسئلہ ہے یہ، جو شیعہ اور سنی مسلمانوں کے درمیان بڑا اختلافی مسئلہ ہے، اور اسی مسئلے کو بنیاد بنا کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر طعن و تشنیع کی جاتی ہے اور ان کو نعوذ باللہ ظالم تک کہا جاتا ہے. مال دو طرح کا ہوتا ہے، ایک مال غنیمت اور ایک مال فیض. مال غنیمت وہ مال ہے جو مسلمان کفار و مشرکین سے جنگ کرتے ہوئے فتح حاصل کر کے جو مال انہیں حاصل ہوتا ہے اسے مال غنیمت کہتے ہیں، اور اس مال کا حکم یہ ہے کہ اس کے پانچ حصے کیے جائیں گے، چار حصے مجاہدین میں تقسیم ہوں گے اور پانچواں حصہ اللہ اس کے رسول کا جو بیت المال میں جاتا ہے. مال فی وہ مال ہے جو بغیر زنگ و جدال کے حاصل ہوتا ہے، کفار و مشرکین سے بغیر لڑائی کیے ہوئے جو مال حاصل ہو جاتا ہے اسے مال فی کہتے ہیں. یہ جو میں نے سورہ حشر کی آیات پڑھی ہیں ان میں اللہ تعالیٰ نے مال فی کا ذکر کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اموال چھوڑے تھے دنیا سے جاتے ہوئے، ان میں کچھ مال مال غنیمت تھا اور کچھ مال فی تھا. خیبر فتح ہوا اور اس کے آس پاس کے علاقے جب فتح ہوئے تو غنیمت مال غنیمت کی تقسیم ہوئی،
और पांचवा हिस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला, जिसमें खैबर के करीब एक मकाम है फदक, वहाँ कुछ बागात थे वो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में आए, और कुछ इलाका खैबर के इलाके। इसी तरह मदीना मनवरा में तो वो जो माले गनीमत था वो खैबर के इलाके का था, और बाग फदक भी उसी में शामिल है। मदीना मनवरा में यहूदियों के कबाइल आबाद थे, उनमें मशहूर कबीला था बनू नबीर। बनू नबीर से बगैर लाए किए हुए माल हासिल हुआ था, उसी जमीन हासिल हुई थी, वो सब की सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये था कि बाग फदक खैबर की जमीन है, और मदीना मनवरा से में हासिल की हुई जो जमीनें थी उनसे जो आमदनी होती थी उसमें से सालाना अपने अहलो आयाल के खर्च के लिए आप निकालते थे, अजवाज मुतहरात को देते थे, और अपने बाल बच्चों को, अपने नवासों को, बेटी दामाद वगैरह इनको देते थे, यानी अहले बैत को देते थे, बनी हाशिम में तकसीम करते थे, और उससे जो बच जाता था उसे बैतुल माल में जमा रखते थे, और वहां से वो माल यतीमों पर, मिस्कीनों पर, जरूरतमंदों पर खर्च होता था। इसी का जिक्र इन आयात में किया गया है कि वो माल जो तुम्हें बगैर लड़ाई के हासिल हुआ है, जिस पर तुमने ऊंट और घोड़े नहीं दौड़ाए हैं, वो माल किसका है? फलिल्लाहि वली रसूली, वो अल्लाह ताला का माल है, और इसी तरह अल्लाह के वली रसूल, वली कुर्बा, वली यतामा, वली मसाकीन, वली सबील, वो अल्लाह ताला का है, अल्लाह के रसूल का है, कुराबतदारों का है, यतीमों का है, मिस्कीनों का है, और जरूरतमंद मुसाफिरों का है। तो मालिक है तो पूरा का पूरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता था, और आया उसे आप बैतुल माल में जमा करते थे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई, आपकी तजहीद और तकफीन और तदफीन के बाद अजवाज मुतहरात में हजरत उस्मान इब्ने अफ्फान रदियल्लाहु ताला अन्हु को तैयार किया। सही बुखारी में 6730 नंबर पर यह हदीस मौजूद है, अन उम्मुल मोमिनीन आयशा रदियल्लाहु अन्हा أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم أردنا أن يبعثن عثمان إلى أبي بكر يسألنه ميراثهن، فقالت عائشة أليس قد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نورث ما تركنا صدقة। अज़वाज मुतहरात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद हजरत उस्मान इब्ने अफ्फान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में भेजने का इरादा किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमवाल में, आपकी छोड़े हुए माल में हमारा हिस्सा हमें मिलना चाहिए, मीरास मिलनी चाहिए। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को मालूम हुआ कि सारी बीवियां ये प्रोग्राम बना रही हैं और उस्मान को तैयार कर रही भेजने के लिए, तो उन्होंने अपनी साथियों से कहा, अलैसा कद क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला नूरसु मा तरकना सदका, क्या तुम लोगों को ये बात पता नहीं है, क्या तुम ये बात नहीं जानती हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हम जो माल छोड़ते हैं वो मीरास के तौर पर तकसीम नहीं होता है बल्कि वो सदका होता है। हमारा माल बहैसियत मीरास तकसीम नहीं होगा, वो सारा करार सारा सदका है। जब ये बात अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने दीगर अजवाज मुतहरात को बताई तो वो उन सब ने अपना इरादा तर्क कर लिया।
इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीगर अजीजों में आपके चचा अब्बास मौजूद थे और बेटी फातिमा मौजूद थी रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन। सही बुखारी में 6725 नंबर पर रिवायत है और इसकी रावीया भी है उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, फरमाती अन्ना फातिमा तवल अब्बास अलैहिम अस्सलाम अता या अबा बकर यल्तमिसान मीरासहुमा मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहुमा हीन इदिन मिन खैबर। सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा और हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हा दोनों हजरत अबू बकर सिद्दीक की खिदमत में हाजिर हुए। यहाँ एक बात मैं और अर्ज करता चलूँ कि मुखालिफीन जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं बड़े तकलीफ दे होते हैं। कभी कभी कहते हैं सैयदा दरबार में गई थी, सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का कोई दरबार नहीं था, मस्जिद नबवी की चटाई पर बैठकर उमूर खिलाफत चलाते थे, कोई दरबार वहां नहीं लगता था। तो उस शख्सियत को जिसकी सारी जिंदगी सादगी और इंतसारी के साथ गुजरी है उसका जिक्र इस अंदाज में लोग बतौर तानो तशनी करते हैं कि सैयदा दरबार में गई, उन्हें लौटा दिया गया, मना कर दिया गया, उन पर जुल्म हुआ, उनका हिस्सा नहीं दिया गया। तो हजरत अब्बास और सैयदा फातिमा हजरत अबू बकर सिद्दीक की खिदमत में हाजिर हुए और ये गुजारिश की कि खैबर में जो माल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है उसमें से हमारा हिस्सा हमें दे दीजिए, ये मुतालबा उनका था। सही बुखारी में हजरत अबू बकर सिद्दीक का जवाब है 6726 नंबर पर, फ़क़ाल लहुमा अबू बकर, दोनों से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया समिअत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम يقول لا نورث ما تركنا صدقه انما ياكل آل محمد من هذا المال قال ابو بكر والله لا ادع امرا رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمعه فيه الا سمعته قال فهجرته فلم تكلمه حتى ماتت। حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے دونوں سے کہا कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात सुनी है कि हम जो कुछ छोड़कर जाएंगे वो विरासत नहीं होगी, बतौर विरासत तकसीम नहीं होगा, हमारा सारा माल सदका है। और तुम लोग जानते हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस माल में से जो खैबर और फदक के इलाके से आता था और मदीने की बनू नदीर के इलाके से आता था उससे आले मोहम्मद के लिए सालाना खर्च देते थे, मैं भी इसी तरह दूंगा। फरमाते हैं इन्नमा याकुलु आले मोहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल, आपका खानदान, आपकी औलादें उसी तरह उस माल में से खाएंगी जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में उनको मिलता था। और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया मैं वही करूंगा, इसके अलावा मैं कुछ नहीं करूंगा। यह था जवाब हजरत अबू बकर सिद्दीक का। अब हर शख्स इंसाफ से ये बात कहे, क्या उन्होंने वो माल अपनी जेब में रख लिया था, क्या उन्होंने वो माल गसब कर लिया था, क्या उन्होंने देने से इनकार किया था? नहीं, फरमाया वो सदका है, वो बैतुल माल में जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सालाना जो खर्चा दिया करते थे वो खर्चा आप लोगों को मिलता रहेगा, जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मिलता था उसी तरह मैं भी अदा करता रहूंगा, ये उनका जवाब था। आला कहा गया फहजरत को, सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस मुतालबे को छोड़ दिया, तर्क फरमा दिया और फलम तुकल्लिमहु हत्ता मातत, और इस बारे में कोई बात नहीं की यहां तक कि उनकी वफात हो गई।
अब यहाँ बहुत सारी कहानियां लोग बनाते हैं कि वो तो नाराज हो गई, वो गुस्सा हो गए, वो फला हो गया, वो सब ये सब चीजें लोगों ने बनाई हुई। बाद रिवायतों में इसका जिक्र आया है लेकिन इन अल्फाज पर मुहद्दिसीन के इतराजात हैं। तो सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फिर इस मसले पर गुफ्तगू नहीं फरमाई। असल बात यह है वो अपने घर में रही, उसके बाद उन्हें बीमारी लाहिक हुई, घर में रहती रही, छह महीने के बाद उनकी वफात हो गई। अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال لا يقتسم ورثتي دينارا ما تركت بعد نفقتي نسائي ومعونتي عاملي فهو صدقه। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हजरत अबू हुरैरा रावी, मेरी विरासत दीनार की शक्ल में तकसीम नहीं होगी, मैंने अपनी बीवियों के खर्चे और अपने आमलों की उजरत के बाद जो कुछ छोड़ा है वो सदका है। यह हदीस भी सही बुखारी के अंदर है। इमाम इब्न कुतैबा एक बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं रहिमहुल्लाह, फरमाते हैं कि सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का हजरत अबू बकर सिद्दीक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीरास का मुतालबा करना नापसंदीदा अमल नहीं था, इसलिए कि उनको इस बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान मालूम नहीं था। और जब उनको अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस हदीस के बारे में खबर दे दी तो वो अपने मुतालबे से रुक गए। इसी तरह इमाम नववी ने काजी आयाद का कौल नकल किया है मुस्लिम की शरह में, हदीस से इस्तदलाल के बाद सैयदा फातिमा का अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक से हुज्जत न करना इजमा को तस्लीम करने की दलील है। और जब आप को हदीस पहुंच गई, सैयदा फातिमा को हदीस पहुंच गई और इसकी वजाहत कर दी गई तो आपने अपनी राय तर्क फरमा दी। इसके बाद न तो सैयदा फातिमा ने और न आपकी औलाद ने मीरास का मुतालबा किया। और जब अली रज़ी अल्लाह तआला को खलीफा हुए तो उन्होंने भी अबू बकर उमर के तरीके पर अमल किया। यानी गौर करने की बात यह है कि हजरत उमर के ज़माने में भी, हजरत उस्मान के ज़माने में भी इसी तरीके से इन अमवाल का इंतजाम होता रहा। जब हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा हुए तो उन्होंने भी इसी तरीके पर अमल किया। यहाँ एक वाकया मैं सही मुस्लिम के हवाले से आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफात के बाद जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन बने तो उन्होंने भी इस माल का उसी तरीके से खर्च किया जिस तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे और हजरत अबू बकर सिद्दीक करते थे। मुस्लिम शरीफ में 4577 नंबर पर बहुत तवील हदीस है, लंबा वाकया। और हदीस का मफहूम ये है कि हजरत अब्बास और हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा एक मरतबा हजरत उमर की खिदमत में हाजिर हुए और उनसे ये अर्ज किया कि अमीरुल मोमिनीन खैबर के जो अम्वाल हैं उनका इंतजाम आप हमारे जिम्मे कर दें, हम उसी तरह इंतजाम करते रहेंगे, अहलो अयाल का खर्च लेते रहेंगे और बाकी बैतुल माल में जमा कर लेंगे। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये फरमाया उनसे कि मैं अल्लाह ताला को गवाह बनाता हूं कि तुम हकीकतन यकीनन सही इंतजाम करोगे। अगर तुम सही इंतजाम करते हो उन अम्वाल का तो ठीक है, मैं तुम्हारे जिम्मे दे देता हूं। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खैबर के इलाके की जो आमदनी थी उसका पूरा इंतजाम हजरत अली और हजरत अब्बास के जिम्मे कर दिया। कुछ ही दिनों के बाद अब्बास चचा थे, अली भतीजे थे, दोनों चचा भतीजों के दरमियान इंतजामात को लेकर इख्तलाफ हो गया।
और इख्तलाफ इतना शदीद हुआ कि एक दूसरे के साथ तकरार हुई। और हदीस में सही बुखारी में भी रिवायत मौजूद है, वहाँ इस्तब्बा का लफ्ज है। इस्तब्बा का मतलब होता है एक दूसरे को बुरा भला कहना। इस हद तक तकरार हुई दोनों के दरमियान। ये बातें हकीकत तो ये है कि आवाम में बयान करने की नहीं है। हम उन दोनों हस्तियों का एहतराम करते हैं दिल की गहराई से, लेकिन बाज मौके पर मजबूरी होती है बाज बातें बयान करने के लिए। लेकिन इस अकीदे के साथ कि उनके बारे में अपने दिलों में कोई मैल न रखा जाए, उनका एहतराम बाकी रहना चाहिए। वो काबिल एहतराम शख्सियतें थी और घरों में भी झगड़े हो जाते हैं। घर में बड़ों में भी इख्तलाफ हो जाता है तो क्या बच्चों के लिए ये बात रवा और दुरुस्त है कि वो अपने बड़ों का एहतराम छोड़ दें? नहीं, बड़ों का एहतराम बाकी रहेगा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अपने घर में है, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ, हजरत तलहा, जुबैर और हजरत उस्मान, ये सहाबा इकराम मुलाकात के लिए आते हैं। बाहर जो चौकीदार खड़ा था घर के बाहर, उसने आकर कहा मेरे मोमिन फला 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 लोग आए हैं। कहा ठीक है, बुला लो। सबको अंदर बुला लिया। थोड़ी देर में फिर वो चौकीदार आता, कहता है उस अली और अब्बास आए हैं, इजाजत मांग रहे हैं मुलाकात की। हजरत उमर ने फरमाया ठीक है, बुलाओ, उन्हें भी इजाजत दे दो। दोनों लोग घर में आ गए। हजरत अब्बास ने जो जुमला कहा है बड़ा सख्त, बहुत सख्त है। फरमाते हैं या अमीर मोमिनीन इक्दी बैनी व बैन हाज़ ज़ालिम, बुखारी में ज़ालिम का लफ्ज़ है और मुस्लिम में है अल काज़िब अल ख़ाइन अल ग़ादिर। ये अल्फाज़ हैं, बहुत सख्त अल्फाज़ हैं। हजरत अब्बास कहते हैं कि ऐ अमीर मोमिनीन, मेरे और इसके किसके भतीजे हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान फैसला कर दीजिए। और ये अल्फाज इस्तेमाल किए, मैं तर्जुमा नहीं कर रहा और हिम्मत भी नहीं होती तर्जुमा करने की, बहुत सख्त अल्फाज। लेकिन वो चचा थे जिन हालात से दो चार रहे होंगे, इसी बुनियाद पर उन्होंने इसमें सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। हजरत उस्मान ने फरमाया अमीरुल मोमिनीन फैसला फरमा दें इनके दरमियान। तो हजरत उमर ने दोनों को खिताब करके कहा कि अल्लाह की कसम, जब तुम लोग मेरे पास आए थे और इस माल का इंतजाम अपने कब्जे में करने की बात तुमने कही थी, तब मैंने तुमसे ये नहीं कहा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह इंतजाम फरमाते थे, इसी तरह मैं करूंगा। अबू बकर ने जो इंतजाम किया उसी तरह मैं करूंगा। और तुमने अबू बकर को भी उस वक्त में खाइन समझा था, लेकिन हकीकत वाज़ेह हो गई कि अबू बकर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल किया था। क्या तुम्हें वो हदीस मालूम है ला नूरसु मा तरकना सदका, हमारा माल वरासत नहीं है वो सदका है। दोनों ने कहा हमें मालूम है, अल्लाह के रसूल के फरमान हमें मालूम है। फिर जब तुमने कहा तो मैंने तुम्हारे हवाले कर दिया। बहुत तफसील है इस हदीस में, बहुत सारी चीजों की गवाही ली, बहुत सारी चीजों का इकरार किया। अब तुमसे इस माल का इंतजाम नहीं संभाला जा रहा है तो तुम मेरे पास आए हो। कसम है अल्लाह की, मैं इसके अलावा कोई फैसला तुम्हारे दरमियान नहीं कर सकता कि इसका इंतजाम मुझे वापस कर दो। मैं उसी तरह इंतजाम करूंगा जैसे अल्लाह के रसूल ने किया, अबू बकर ने किया और मैं कुछ दिनों करता रहा।
ये है हकीकत बागे फदक की। अब सहाबा को तान तशमी करना और उनके खिलाफ जबान दराज करना और उन पर जालिम और गासिम होने का इल्जाम लगाना, ये किस हद तक दुरुस्त है? ये जुल्म है और गुनाह कबीरा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो साथी जिनके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दी, जिनको अपने साथ हर मौके पर रखा, जिनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीगर सहाबा कराम को भी नसीहतें फरमाई, जिनका जिक्र अल्लाह ने कुरान करीम में किया, जिनके फजाइल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए, उनके बारे में जबान खोलना ये किसी भी तरह दुरुस्त नहीं। उन्हें किसी भी तरह से गासिब या जालिम कहना ये गुनाह कबीरा है। जो इस तरह का ख्याल रखता है उसे अल्लाह की जनाब में तौबा करनी चाहिए, वरना उसके ईमान की कोई गारंटी नहीं दी जा सकती। अबू बकर, उमर, उस्मान, अली ये वो हजरात हैं कि जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद अल्लाह ताला के दीन के पूरे निजाम को संभाला और ममलिकत इस्लामिया में तौसी की, बेशुमार फुतूहात हुई और इस्लामी रियासत का रकबा बहुत दूर तक फैल गया, ये इन हजरात की मेहनतों ही का नतीजा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद जितने फितने पैदा हुए उन फितनों को दबाया, कुरान करीम को जमा किया, उम्मत को कुरान करीम जमा करके पेश कर दिया ताकि कुरान करीम महफूज रहे। तो मेरे भाइयों और अजीजों, सहाबा इकराम का एहतराम लाजिम और जरूरी है। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों का, खानवादे का, आपके बच्चों का, बेटियों का एहतराम और उनकी तकरीम भी लाजिम और जरूरी है और ईमान का हिस्सा है। तो इस तरीके से हुब्बे अहले बैत के नाम पर, सैयदा फातिमा से मोहब्बत के नाम पर, या हजरात हसन और हुसैन की मोहब्बत के नाम पर जो लोग दुकानदारी कर रहे हैं, जो लोग कारोबार चला रहे हैं यूट्यूब पर बैठकर, उनसे होशियार रहने की जरूरत है और उनके अफकार और ख्यालात को समझने और किताब व सुन्नत पर परखने की जरूरत है, उलमा किताब व सुन्नत से जुड़े रहने की जरूरत है। मैं बारहा ये बात इस मिंबर से आपकी खिदमत में अर्ज कर चुका हूं कि अपने उलमा से जो कर रहिए, जो बात समझ में ना आए उसे उलमा से पूछिए, दीन का फहम उलमा के जरिए हासिल कीजिए और वही फहम जो सहाबे कराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का था उसी फहम में सिरात मुस्तकीम है और वही सीधा रास्ता है। अल्लाह ताला हम सब को सहाबे कराम से मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए जैसा कि उसका हक है, इसी तरह अहले बैत अतहार से मोहब्बत का की तौफीक अता फरमाए जैसा कि उसका हक है। हमें शिर्क से, बिदात से, खुराफात से अल्लाह महफूज रखे और हमारी हर तरह की जाहिरी और बातिनी इस्लाह फरमा दे। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु काना गफ्फारा।